अगर तुम तोतों की बातें गौर से सुनते हो तो ये वीडियो तुम्हारे लिए ही है। कभी सोचा है कि तोते इंसानों की तरह बोल कैसे लेते हैं? असल में तोतों के पास एक खास सी आवाज निकालने की मशीन होती है जिसे सिरिंक्स कहते हैं। ये सिरिंक्स तोतों को अलग अलग आवाजें बनाने में मदद करता है। लेकिन सिर्फ सिरिंक्स से तो बात नहीं बनती। तोते बड़े ही चालाक होते हैं। वो इंसानों की तरह शब्दों और आवाजों की नकल करने के लिए दिमाग भी लगाते हैं। वो हमारे हाव भाव और आवाज में उतार चढ़ाव समझ लेते हैं। और एक मजेदार बात यह भी है कि तोते अपने मालिक से बहुत जुड़ाव महसूस करते हैं, तो उनकी आवाज को और भी अच्छी तरह कॉपी कर लेते हैं। तो अगली बार जब तुम्हारा तोता तुमसे बात करे तो समझ लेना कि वो कितनी मेहनत करता है। मजा आया ना? तो ये था तोतों के बोलने का राज। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।